अस्सलाम वालेकुम। ये पीसीबी है, ये सियालकोट से इसे खोलते हैं, अभी खोल के देखते हैं, चेक करते हैं रिपेयरिंग आपके सामने आपके साथ। निकाल इतना सामान निकला जी। कौन कौन सी चीजें इसमें खोल निकालें। देखिए देखिए, अच्छा ये पीसीबी है एक, और एक ये बड़ी निकालें जी। इसको एहतियात से निकालें। ये क्या किया उन्होंने, क्या है ये उठा ले। तो ये हमने ली निकाल जी। तो अब इसे इसमें F1 का उन्होंने एरर बताया कि F1 का इसमें एरर है। F1 का एरर उस वक्त आता है जब इसका आईपीएम में मसला आए, तो सबसे पहले इसकी वोल्टेज देने से पहले एक दफा कूल्ड चेकिंग करके इसकी देख के ये जाहिरी तौर पर ठीक है। तो अब इसे खोल लेते हैं जी, खोल के फिर इसका अगला काम करते हैं जी। ये लीजिए। तो अब ये गया है, ओपन हो गई है इसकी, करते हैं ओपन इसे। तो अब इसकी करते हैं जी चेकिंग। इसकी चेक इसको किस तरह करना है वो मैं आपको अभी बताता हूँ। चेकिंग इसकी करती होती है ऐसे, मीटर ले लेना, मीटर को लगा लेना आपने डाइवर्ट मोड पे। ये देखें डाइवर्ट मोड पे इसकी सेटिंग कर लेनी है आपने। करें ये डाइवर्ट लगाएं डाइवर्ट मोड पे, ये देखें डाइवर्ट मोड पे इसको कर लेना है। तो ये इसकी, ये देखें ये होती है इसकी तीनों ग्राउंड होती हैं। ये इसमें यहां से पॉजिटिव इन, इसमें ये कंप्रेसर के लिए UVW। तो इस कंडीशन में हम इसको चेक कैसे करेंगे, ये देखें कि यहां से ये UVW देखें, यहाँ पे इसकी रीडिंग आ रही है, ये ओके है, रीडिंग ठीक है इसकी, बिल्कुल ठीक है, 100% ये ठीक है आईपीएम यहाँ पे। और इस पॉइंट पे भी ये रीडिंग दे रहा है, ठीक है ओके। अब ये पॉइंट आ गया, तो ये देखें ये वाला जो पॉइंट है ये इसका UVW, ये यू वाला पॉइंट इसका हो गया ये चार्ट। अगर वहां से कर लें तब भी और यहां से कर लें तब भी, ये यू का पॉइंट इसका शॉर्ट हो चुका है। तो इसमें अब क्या है, इसमें देखें कि इसमें F1 का एरर है तो आएगा ही। तो अब इसको हम लेते हैं जी, सबसे पहले लेते हैं निकाल, इसको मैं अभी निकालता हूँ, दे दें जी। तो ये निकालते हैं, अभी हम निकालना शुरू करते हैं। तो अभी निकालेंगे इसके, सबसे पहले हम इसकी निकालेंगे यू वाली साइड, सॉरी इसकी हाई साइड, और फिर पहले ये हाई साइड फिर लो साइड। इसका ये है कि यहाँ पे जरा थोड़ा सा टेम्परेचर हम इसका ज्यादा रखते हैं निकालने के लिए इस गन का, तो यहाँ से यहाँ पे कम कर देते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ से और यहाँ से 50 सेंटीग्रेड का फर्क लाजमी है, जो डालेंगे तो ये काम करेगा। तो अभी शुरू करते हैं हम यहाँ से, ये नॉट कनेक्टेड पॉइंट है पहले ये वाला। ये कोई रह तो नहीं गया ना, कोई शोल्डर ठीक हो गया? ये है थोड़ा सा ना, ये वाला एंड वाला भी है, बस ठीक है ओके। अब निकालें इसको। अच्छा जी, गर्म है भी थोड़ा सा, गर्म काफी, नहीं नहीं बस ठीक है, दो कुछ चीज दो, बस निकल गया जी, ये देखें ओके हो गया, ये देखें जी ये है। और शायद आपको ये नजर आ भी रहा हो, ये क्रैक भी मैंने देखो ये हुआ है, ये नजर आपको आ रहा होगा, ये देखें क्रैक भी हुआ, इधर से ये देखें क्रैक हुआ है। असल में ये क्रैक ऐसे नहीं हुआ, जिसने पहले ये चेक की ना पीसीबी, उसने दोबारा इसको लगाया ना, इसको एडजस्ट करने से उसको ज्यादा ये स्क्रू उसने टाइट कर दिया इसका ओवर, तो जिसकी वजह से ये क्रैक आया इसमें। चलो अब तो जो होना सा हो गया। तो अब इसमें हम इसको लगाते हैं, अभी लगा के देखते हैं, देख के चेक करते हैं अभी। तो यहाँ पे देखें, अब कोई भी ये हमने इस तरह देखें निकाला, ये कोई भी इसमें सोल्डिंग जो है ये किसी तरह भी कहीं से ये नहीं हुआ कि बंद है, बिल्कुल 100% साफ है ये। असल में ये इसकी जो जो भी आप इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहे हैं ना, जो इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहे हैं, ये उसका सारा कमाल होता है, हमेशा अच्छे से अच्छा इंस्ट्रूमेंट यूज करें जिससे आप काम अच्छा कर सकें।
तो अभी करते हैं जी, इसे लाएं, फिटिंग करें या आईपीएम दें मुझे। तो अब इसे हम थोड़ा सा इधर से भी लाएं, जिस तरह से थोड़ी सी सफाई कर लें, दें मुझे ट्रेनर दें, सफाई थोड़ी सी कर लें, अच्छी होती है, क्योंकि कोई कचरा वगैरह इसमें हो तो वो करेगा हमारा नुकसान। तो इसलिए इसको कर लेते हैं, हल्का सा क्लीन कर लेते हैं ऐसे। ये देखें, ये हल्का सा मैंने इसको क्लीन इस तरफ से कर लिया हल्का सा, तो ये ओके है। दिखाएं जी। तो अब इसको थोड़ा सा हीटिंग दे लेते हैं, ताकि ये यहाँ से कोई चीज बॉडी वगैरह इसमें शॉर्टेज ना आए। तो अब इसमें हम अगला काम इसका करेंगे कि ये देखें, ये अब ये तो हो नहीं सकता कोई बंदा इसको उल्टा लगा दे, ये तो लग नहीं ना सकता। इसका नंबर आप, मैं दिखाता हूँ आपको क्या है, फिर आप बाद में कमेंट्स करते हैं जी नंबर नहीं दिखाया। ये देखें जी, नंबर आपको इसका नजर आ गया होगा, ये देखें क्या नंबर है जी, PS। हाँ जी, ये देखें ये नंबर है, ठीक है, ये नंबर है इसका, तो ये नंबर भी आपको नजर आ गया है। तो असल में ना मसला, मेरी कोशिश होती है, क्योंकि देखें काम करते होते वक्त ना कोई ऐसी चीज हो जाती है, देखें जल्दी पे काम करना होता है, वीडियो बन रही होती है, काम भी करना होता है, तो इसलिए कोई ज़रूरी नहीं है ये कि हर एक चीज़, कोई चीज़ ऐसी मिस हो जाती है। हमें कोशिश होती है मेरी कि मैं आपको एक एक चीज़ जो है ये तरीके से हर चीज़ दिखाऊं। ये देखें जी, नज़र आ गया नंबर जो लगाने लगे हैं हम इसको, तो ये लगाएं जी। अब इसको लगाते हैं, इसका हिस्सिंग दें मुझे। बस ज़रा ना थोड़ा सा, मैं एक दो मतलब जो जरूर देखें, अभी सिर्फ क्या करना था, इसको निकालना ही था ना, तो इसलिए मैंने ज़रा थोड़ा सा कैमरे को ऑफ कर दिया, क्योंकि वीडियो जितनी बस वो उतनी हो, देखो जिस पे, तो ऐसा मसला नहीं है कि निकालें इसको हम, ठीक है, लगाएं निकालें। तो ये लगाएं जिसको ज़रा, उधर से भी लगाएं। तो मैं ना इसलिए ज़रा थोड़ा सा वीडियो को रोक देता हूँ, कैमरे को। अभी देखें ना, क्या सिर्फ निकालना था इसको, डिसोल्डिंग करना था, तो 1 मिनट लग गया, 1.5 मिनट लग गया, तो 1.5 मिनट की वीडियो बिला वजह ज़ाया, फ़ायदा कोई नहीं है। तो इसे थोड़ा सा इसलिए मैं ब्रेक कर देता हूँ, वैसे कोई मसला नहीं, हम जो भी करते हैं आपके सामने करते हैं। अब इसको निकालना था, तो हमने सिर्फ एक दो जो है डिसोल्डिंग करके, बाकी बाकी देखें पिने हैं वो भी उसी तरह करनी होती है, फ़र्क कोई नहीं हमें, तो बस कर दिया। तो बस इतना सा होता है, कोशिश मेरी होती है कि आपको एक एक चीज़ बताऊं करूं। लगाए, ठीक है। अब इसके ऊपर ये लगाते हैं हम, तो ये लगा के फिर इसका करते हैं काम, फिर इसको चलाएंगे भी। लाए जी, सोल्डर दे। एक एक मिनट, ये 1 मिनट जरा थोड़ा सा लाएं। लाएं। अब इसे करेंगे हम सोल्डिंग। सोल्डर जो है ना, आपका सोल्डर आयरन जो है वो जरा थोड़ा सा ना टेम्परेचर अभी कम है आपका, ये देखिए, ठीक है। अब ठीक हुआ ना। असल में ना ये जो टंक होते हैं ना, मतलब लगाना होता है आपने, ज्वाइंट लगाना होता है इसे जब, तो कभी भी इसको ना कोशिश करें कि इसको लेवल टेम्परेचर में लाएं। अगर ओवर में लगाएंगे आप, अगर मतलब कम टेम्परेचर पे लगाएंगे ना, उसका नुकसान ये होता है कि अंदर से नीचे जो होते हैं ना इसके मसाले, तो कोई भी आईसी है वो हीट होता है। देखें ये कैसा काम है, अगर आप इसको इसको जो सोल्डर आयरन है इसको कम टेम्परेचर पे लगाएं ना हम,
तो वो गर्म हो जाता है, क्योंकि वो आहिस्ता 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 टेम्परेचर बढ़ता रहता है, वो चीज़ नीचे से गर्म हो जाती है, ओवर हीटिंग हो जाती है। अगर यही हम इसको पूरे टेम्परेचर पे लगाएं तो वो जल्दी लगेगी और फौरन वो गर्म उधर तक हीट टेम्परेचर ही नहीं पहुंचेगा, ऊपर ज्वाइंट हो जाएगी। ठीक हो गया। ये भी चीज़ है, ये जरूरी नहीं है कि अगर आप कहें यार बिल्कुल थोड़ा थोड़ा गर्म हो फिर लगाएं तो क्या बात अच्छा लगेगा, नहीं, वो चीज को उल्टा खराब कर देगा। ये ना सोचें कभी भी कि अगर आप इसको मतलब स्लो पे लगाएंगे ना तो अच्छी लगेगी, नहीं, वो खराब कर देगा। ये चीज लाजमी आपने रखनी होती है, ये जेहन में चीज रखो आप जरूर। ये नहीं। हम्म? ओ कोई नहीं, उसकी खैर है, नॉट कनेक्टेड, उसकी खैर है, उसकी कोई टेंशन नहीं है। तो अब इसे आप ना जल्दी करें जरा, दाएं वो अपनी हीट गन दें। ये मैंने ना इसकी जितनी जो है ना, ये देखें, ये काट ली है ये वाली, इसको कटिंग कर लिया, ठीक है। लाए हीट गन, एसएमडी गन जन। तो अब इसको हम यहाँ पे इसको लगाएंगे जी। अभी लाए जी। हेलो, मिनट एक। हम्म, हम्म, ये लें जी। हाँ, ये जरा अपना ब्रश दें, ब्रश दें, ब्रश जल्दी करें। ये चेक करें जी, इसे थोड़ा सा ठंडा होने दें अब। तो अब ये देख सकते हैं कि इसको हमने किस तरीके से लगाया है ये। तो यहाँ पे देखें कि कोई भी इसकी जो है ये ज्वाइंट, इसमें ये देख सकते हैं आपके कोई भी इसके साथ ज्वाइंट नहीं हुई या कोई ऐसा मसला नहीं, ये देखें हर एक क्लियर है। तो इस तरीके से अगर आप इसको लगा दें तो बड़ी आसानी से ही ये सोल्डिंग हो सकती है, ये देखें, और ना ही किसी जगह कोई क्रैक, ना कोई बात, ना कोई चीज ओके हो गया। तो अब इसे चलाते हैं, हम चला के देखते हैं, अभी चलाएं जिसको। इसकी कम्युनिकेशन करें, पूरी कम्युनिकेशन करके तो इसको चलाएं। तो उतनी देर में ज़रा इनको ये इसकी इंट्रोडक्शन करा दूं। ये भाई बुक बना दी हमने, जो फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं, कोई फीस कोई पैसे नहीं है, किसी तरह के कोई भी चार्जेस नहीं है इसके। तो इसको आप देखेंगे, ये फ्री ऑफ कॉस्ट भी है और इसमें 3D डायग्राम है, जो हम फ्री बुक दे रहे हैं, इसके साथ कोर्स फ्री है, बुक फ्री है। तो और इसके बाद इसमें ये देखें, ये हमने ये भी बुक लॉन्च की है, इसमें हमने ये एक इंडोर आउटडोर की मुकम्मल 22 बुकें, फिलहाल 22 ओके हो चुकी हैं हमारी, आप ले सकते हैं, ऑन पेमेंट है। तो ये देख सकते हैं कि सारी इसमें बुक्स जो हैं ये मुकम्मल हो चुकी हैं, एक एक की कर दी, एक एक चीज हमने ओके कर दी है। तो ये हायर की पड़ी है, दूसरी ये सारी बना दी है, मतलब एक एक की इंडोर आउटडोर मुकम्मल कर दी है हमने। तो ये भी आप ऑन पेमेंट ले सकते हैं। और ये देखें, ये टोटल ही हमने 3D में बनाई है, इसके वोल्टेज वगैरह मेंशन करके, हर चीज करके बड़ी आउट क्लास बना दी है। ये मुकम्मल है हर तरह की, ये आप ले सकते हैं। तो लगाए सारा कुछ, ये अभी इसको ना जरा निकाल लें, एक मिनट। बाकी ये नंबर आपके सामने है मेरा, तो इसको आप लगाएं, ले लें नंबर पे कॉल करें तो बुक हमसे जरूर मंगवा लें, फ्री है, फीस भी नहीं ले रहे हम तो आपसे 1 रुपया भी भाई, बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट दे रहे हैं। हाँ। रिएक्टर के इसकी बारे।
चलो अगला काम सामान सारा जो है इसका ओके हो गया जी, लग गया, कुछ चीज रहता नहीं, ठीक हो गया, चलाएं। कंप्रेसर हो गया आपका, पकड़ा है, स्विच दे मुझे, जल्दी करें। हाँ जी लाइए, ये लगा, ये करंट नहीं है, आ गया, ठीक है, ऊपर करें ऊपर। हाँ जी, सेट टेम्परेचर 16 इसका हो गया यार, ये देख के त्याग से लगाया करें, इसके साथ टच हो रहा है, तो बात है, घुमा दे इस तरह, बस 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 बस, ठीक है, बस सही ओके हो गया। तो अब देखते हैं ये ऑन होती है या कोई एरर आता है, जो भी है ये आपके सामने, ये डिस्प्ले अभी इधर नहीं आ सकता, चलो इधर नहीं, मैं आप ऐसा करें, अच्छा कैमरे को उधर ले जाएं थोड़ा सा, हाँ जी इस तरफ लेके जाएं, इस तरफ, इस तरफ। ये देखें सेट टेम्परेचर 16 है जी इसका, तो अब इसको देखते हैं कि ये कितनी देर के बाद ऑन होती है, और आपको ये दिखाते हैं इसका मुकम्मल। हालांकि इसमें ये ना, देखते हैं अभी, इसमें अभी हमने डाल तो दिया है, लेकिन अब देख लेते हैं कि इसमें क्या कितना टाइम लगता है अभी ऑन होने में। तो अब ये देखें, ये ऑन हो गया जी कंप्रेसर इसका। तो ये देख सकते हैं कि आईपीएम इसमें डल गया, F1 का इसमें एरर था, जो आईपीएम हमने नया डाला, नया डाल के इसको ऑन किया, आपके सामने लगाया, किस तरह ऑन कैमरा काम किया, मुकम्मल ऑन कैमरा हमने काम किया है, मुकम्मल आपके सामने किया है। हालांकि इस तरह का कोई बंदा भी काम ऑन कैमरा नहीं बताता, ना को करता है। तो उम्मीद है कि आपने मेरी वीडियो जो है आपको अच्छी लगती होगी, आप कुछ सीखते होंगे, हमारा यही मिशन है कि आप काम सीखें। तो ये देख सकते हैं आप, देखें, ठीक है जी, ये ऑन हो गई। तो इसमें अब ये है कि इस तरह अगर आप इस तरह अगर आप काम करना चाहते हैं तो इस तरह कर सकते हैं, आके सीख सकते हैं, ट्रेनिंग ले सकते हैं। काम रिपेयरिंग, अपनी रिपेयरिंग किसी चीज की पीसीबी की करवानी चाहे करा सकते हैं, बिल्कुल आके काम ट्रेनिंग ले सकते हैं, काम सीख सकते हैं, बुक ले सकते हैं, मुकम्मल हम आपसे तावन करेंगे। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया भाइयों का वीडियो देखने का, उम्मीद है कि आइंदा भी वीडियो आप देखेंगे हमारी। तो शुक्रिया, खुदा हाफिज। वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। ये पीसीबी रिपेयर करवाने आए थे ये हमसे भाई, तो हाँ जी जी भाई, कहाँ से आए अपना ज़रा जी स्टूडेंट। मैं पाकपतन से आया हूँ, और बाबर भाई का यूट्यूब के ऊपर मैंने वीडियो देखी थी, और इन्होंने कहा था कि 24/7 इनकी सर्विस अवेलेबल है, तो आप जब कभी भी आ सकते हैं। तो मैं इधर आया, और अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने कुछ टाइम पे ही ये मेरी पीसीबी ग्रीक किट सेट कर दी बिल्कुल। और इसके अलावा मैं किट इससे पहले साहिवाल भी लेके जा चुका हूँ, उकाड़ा शहर भी लेके जा चुका थोड़ा हूँ, लाउड। और वहाँ पे जाके जो किट है वो सॉल्व नहीं हो सकी थी, तो मुझे दोबारा नहीं लेनी पड़ी थी। ये उसमें कुछ फॉल्ट आए थे, लेकिन इन्होंने इसको चंद सेकंड में इसका फॉल्ट निकलवा के इसको मुझे रिपेयर कर दिया है, और मैं इनसे टोटली सेटिस्फाइड हूँ। और माशाल्लाह से इनका इस साइड पे बड़ा स्ट्रॉन्ग एक बैकअप है। तो मैं आप सबको यही कॉम्प्रोमाइज़ करूँगा कि आप इस साइड पे आएँ इनके पास, और जो कुछ भी इशू है वो इनसे सॉल्व करवाएं। और ये बिल्कुल बेस्ट, मतलब कि ना ज़्यादा रेट ले रहे हैं प्राइस में, ये मैं रिपेयर करने पे ज़्यादा चार्जेस लगा रहे हैं या कुछ, और बहुत अच्छी तरह से ये बिल्कुल ठीक करके दे रहे हैं। तो आप सब यहाँ पे ज़रूर आइए। शुक्रिया जी, खुदा हाफिज, बहुत शुक्रिया जी आपका। नहीं जनाब, ओके हो गई आपकी पीसीबी। जी अल्हम्दुलिल्लाह।